Hey everyone, this is Prashvazar and today I'm making this video about one of the most important GD topics, that why aviation industry is a growing industry, or why do you think that aviation is the future of India. So this is one of the most important topic and काफ़ी ज़्यादा पूछा जा रहा है इंडिगो में भी और काफ़ी एयरलाइंस में भी. So yes, I have prepared everything that I could on this, and first I will डिस्कस इट हिंदी, जिससे अगर आप भूल भी जाओ तो वो मेनली कंटेंट याद रह जाए एंड वहाँ पे आप अपनी ओन लैंग्वेज में उसे बोल सको. एंड आफ्टर दैट आई विल डिक्टेट इट इन इंग्लिश. जो भी मैंने लिखा है उसको मैं डिक्टेट कर दूँगी. एंड मैं देख के बोल रही हूँ क्योंकि मुझे इंटरव्यू के लिए नहीं जाना है, लेकिन आपको जाना है, तो यू हैव टू लर्न ऑल ऑफ दीज लाइन्स. एंड it's not learn, but especially like having memorization of these is very important. So एंड अगेन मैंने कोई फिगर्स इंक्लूड नहीं किए हैं क्योंकि देयर इज़ अ हाई चांस दैट यू मे फॉरगेट दिस ड्यूरिंग द इंटरव्यू एंड यू मे एंड अप बीइंग losing your confidence. So this is why I have not included any figures. And lastly, it's better when you interpret the answer in your own languages. So yes, let's start. First of all, aviation industry क्या है? Aviation industry is not just about flying through air and traveling through air. पूरा जो एविएशन इंडस्ट्री एयरक्राफ्ट से रिलेटेड सारा बिजनेस होता है, इंक्लूडिंग उनके मैन्युफैक्चरिंग से लेकर उनके बिजनेस, ट्रेड, सब कुछ को इंक्लूड करके, जो सब कुछ उनके मैन्युफैक्चर कैसे बनते हैं, उसके बाद कैसे उनको यूज़ किया जाता है, जॉब्स वगैरह सब कुछ होता है, उसको बोलते हैं एविएशन इंडस्ट्री. सो ऑल द ऑपरेशंस रिगार्डिंग एयरक्राफ्ट and all the jobs according to them is called aviation industry. And after that, इसके जो 3 main factors हैं वो हैं, first of all commercial aviation, second general aviation, and third is air military. Yes, air military is the third. And सो हमारा जो मेन फोकस है वो जनरल एविएशन पे रहेगा क्योंकि हम सब उसी के पार्ट बनना चाहते हैं या पार्ट हैं ऑलरेडी. सो हमारा जो मेन फोकस है वो एयर एविएशन जनरल में ही रहेगा. सो उसी पे हम ज़्यादा बोलेंगे, लेकिन बाकी दो को भी थोड़ा सा इंक्लूड कर देंगे बिकॉज दे आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन द ग्रोथ ऑफ एविएशन इंडस्ट्री एंड दे हैव टू बी इंक्लूडेड. सो जनरल में क्या बोल सकते हैं कि क्योंकि अगर अब लोगों को कहीं पे भी ट्रैवल करना होता है, लाइक आई वॉन्ट टू गो टू अ डेस्टिनेशन वेयर आई वॉन्ट टू एक्सप्लोर, आई वॉन्ट टू विजिट, तो मेरे लिए काफ़ी ईजी हो गया. फर्स्ट ऑफ ऑल जर्नी का टाइम बहुत ही कम हो गया है बिकॉज ऑफ प्लेन, एंड जर्नी बहुत ही कंफर्टेबल बन गई है. अब कंपेयर करो रोड से ट्रैवल करना या फिर वाटर से ट्रैवल करना, सबसे जो लेस टाइम कंज्यूमिंग वे है और जो सबसे कम मतलब जिसमें सबसे कम डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ेगी वो एयर के थ्रू ही है एंड एयरप्लेन के थ्रू ही है. सो इस वजह से बहुत ज़्यादा टूरिज़्म बढ़ गया है एंड टूरिज़्म इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर इन इकोनॉमी. So it is contributing a lot into economy, and it happened because of aviation only. And after that यहाँ से बहुत ज़्यादा जॉब्स जो हैं निकल रही हैं, जैसे कि फ़्लाइट अटेंडेंट हो गया, ग्राउंड स्टाफ हो गए, एंड बहुत सारी जॉब्स जिनके बारे में हमें पता भी नहीं है वो एविएशन से निकल रही हैं. और काफ़ी लग्जरियस इन्वायरमेंट ये इंडस्ट्री प्रोवाइड कर रही है, जैसे कि आपको एयरपोर्ट पे जॉब करने को मिल रहा है, आपको प्लेन में जॉब करने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा लग्जरियस है, जिसके लिए हम लोग इतने ज़्यादा डेडिकेटेड हैं. तो यूथ का अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा इसकी तरफ जा रहा है एंड दे रियली वांट टू बिकम अ पार्ट ऑफ दिस. दे आर वेरी डेडिकेटेड टू बिकम फ्लाइट अटेंडेंट और वॉट एवर. सो इस वजह से भी इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो रही है बिकॉज यूथ इज़ वेरी इंटरेस्टेड इन टू दिस इंडस्ट्री. आफ्टर दैट यू कैन से दैट ट्रेड. उसके बाद हम ट्रेड पे आ जाते हैं कि ट्रेड तो काफ़ी टाइम से चल ही रहा है एविएशन के थ्रू, एयर के थ्रू, बट लेकिन अगर कोई डिफ़िकल्ट टाइम आ जाता है, जैसे कि अभी कोविड आया था तो इंडिया ने बाहर वैक्सीन एक्सपोर्ट करी थी एंड बहुत कुछ इम्पोर्ट भी हुआ था. तो अगर कोई डिफ़िकल्ट टाइम जैसे कोई पैंडमिक या वॉर आ जाता है तो उस टाइम पे जो इमरजेंसी सप्लाईज़ होते हैं उनको एयर के थ्रू एक्सपोर्ट करना बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है क्योंकि टाइम की बहुत कमी होती है. ऑलरेडी वॉर चल रहा है तो ऐसे थोड़ी है कि शिप में रख दिया 1 महीने पर पहुंच रहा है. तो एयर के थ्रू ही वो बहुत ही ज़्यादा पॉसिबल हो गया है. एंड
अगर कोई मेडिकल सप्लाई है जो कि बहुत सारे इंजेक्शंस वगैरह होते हैं जो दूसरे कंट्री से इंपोर्ट किए जाते हैं, उसके लिए भी प्लेन इज़ द बेस्ट ऑप्शन, बिकॉज मेडिसिन बहुत जल्दी एक्सपायर हो सकती है एंड प्लेन ही उनको टाइम पे पहुंचा सकता है जिनका यूज़ भी हो सके एंड इट इज़ वेरी इफेक्टिव. एंड आफ्टर दैट यू कैन स्पीक के एयर मिलिट्री इज़ डेफिनेटली वो सबसे इम्पॉर्टेंट फोर्स माना जाता है. जिस देश के पास एयर मिलिट्री नहीं होती वहाँ पे अटैक करना बहुत ही ईजी होता है एंड वो बहुत ही कमज़ोर पड़ जाता है. एयर मिलिट्री इज़ लाइक वेरी इंपॉर्टेंट. सो यस, सो ये सारी चीज़ें इंक्लूड साथ में मिलके एविएशन इंडस्ट्री को बहुत इम्पॉर्टेंट एंड बहुत ही लाइक इट इज़ द मोस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री. बहुत ही ज़्यादा इसमें ग्रोथ दिखी गई है क्योंकि यही सारे फैक्टर्स हैं. एंड yes, this is what you can speak. Now let me narrate it, that aviation is basically business sector dedicated to manufacturing and operating all types of aircraft, and the three main pillars are commercial, general and air military. Traveling through air has reduced the time of the journey, and excellent in-flight services has made these trips very comfortable. As a result, that people are not hesitate to travel and they are willing to explore the world and travel the places that they really want, which has resulted into increased tourism. And aviation has provided number and variety of jobs into luxurious environment, attracting the interest of youth, and they are very dedicated to become a part of this industry. Not only aviation has facilitated trade, but also it has made it possible that the emergency supplies could be imported and exported between the countries during difficult times such as pandemic or war. And lastly, air military is considered the most powerful fighting forces, resulting the increased demand of air military in every country. All these factors together make aviation industry a very growing industry. So because ये बहुत ही common answer है, दो तीन questions हैं, that why aviation is the future of India, why aviation is a growing industry. So उन्होंने जो भी पूछा हो, you can speak out according to that. कि अगर उन्होंने पूछा why aviation is the future of India, तो एक दो जगह पे India include करके you can say all this together makes aviation industry future of India. And अगर उन्होंने पूछा why aviation industry is a growing industry, you can say all this together conclude that aviation industry is a very growing industry. So this was the answer according to me, and you can add whatever you want to add to in this and create the answer in your own way. So thank you for watching this video.